नमस्ते दोस्तों, मेरा वीडियो पर आप सभी का स्वागत है। आशा करते हैं आप सब अच्छे ही होंगे। तो मेरा वीडियो का थंबनेल और टाइटल से तो पता चल ही गया है आज का वीडियो किसके ऊपर है। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों देख लीजिए, मेरा फैबटेक का 120 वाट आउटपुट वाला ये प्रोडक्ट आज ही डिलीवर हुआ है। एम्पलीफायर, कार एम्पलीफायर देख लीजिए। इस तरह से भी दिखा देते हैं आप लोगों को। तो मैंने सब कनेक्शन वगैरह कर लिया और मैं सिर्फ ये साउंड रिव्यू देने के लिए रखा हूँ, क्योंकि प्रोडक्ट जो है वो यूज़ प्रोडक्ट मिला मुझे। आप लोग देख ही सकते हैं प्रोडक्ट पूरा यूज़ करा हुआ है। यहाँ का स्क्रू वगैरह भी नहीं है, एकदम धूल मिट्टी लगा हुआ है। प्रोडक्ट आज ही डिलीवर हुआ। और इधर इस कॉर्नर पर क्रैक भी है। इस बॉक्स पर आया था, आज डिलीवर हुआ था। तो देख लीजिए ये फैबटेक का है। तो चलिए आप साउंड रिव्यू चालू करते हैं इसका। तो इसके लिए मैंने ये त्रिदेव ट्रेडर्स का 12 वोल्ट 30 एम्पेयर का SMPS से कनेक्शन कर लिया। देख लीजिए ये इसका मेन AC इनपुट है और यहाँ पर 2 DC आउटपुट है। एक ये फैबटेक पर एम्पलीफायर पर आ रहा है और दूसरे ये कार एम्पलीफायर। इसका भी रिव्यू आएगा जल्द। ये भी कम प्राइस में काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट है। तो चलिए आज सिर्फ इसको रिव्यू करते हैं। तो चलिए गाना एंजॉय करिए। और यहाँ पर मेरा 10 इंच का सबवूफर लगा हुआ है, जो कि स्वीटन का है, 350 वाट का। और इसका RMS वैल्यू है 100 से 120 वाट तक। तो देख लीजिए ये इसका एल पोर्ट एनक्लोज़र है। इस 10 इंच सबवूफर का ये एल पोर्ट एनक्लोज़र है। तो चलिए गाना प्ले करते हैं और आप लोगों को सुनाते हैं। इसका गाना देते हैं पहले। वॉल्यूम सिर्फ 40 पर है। इसका फुल वॉल्यूम 63 तक जाता है, बट मैंने वॉल्यूम 40 पर रखा। तो चलिए आप सबवूफर को बढ़ाते हैं। सबवूफर का पावर काफ़ी ज़्यादा है, इसीलिए मैंने सबवूफर सिर्फ 30 पर रखा। तो आप सिर्फ सबवूफर का आवाज़ सुनिए। सिर्फ 30% सबवूफर पावर, क्योंकि मेरे घर पे इससे ज़्यादा मैं बढ़ा नहीं सकता।
तो इसका फुल वॉल्यूम और भी काफ़ी बढ़िया है, देख लीजिए सिर्फ 30% तक है। फ्रीक्वेंसी एकदम ज़ीरो है। घर का सब कुछ हिल रहा है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरा चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पेज से देख रहे हो तो प्लीज़ मेरा फेसबुक पेज को फॉलो कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना और लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए आज के लिए इतना ही। नमस्ते, जय हिंद।